अभी तक तो रिसेंट में हमारे पास 7 की खबर थी, पर अभी पता चला है कि 9 हुई है। हो सकता है प्राइवेट में हुई हो, तो एसडीएम साहब के बाद 9 का आंकड़ा है अभी, तो 9 डेथ हुई है। जी सर, इसको लेकर तो ये बात आ रही थी, जो कफ सिरप जो प्रतिबंधित किए गए हैं, ये कौन कौन से कफ सिरप है और उस पर क्या संभावना जताई जा रही है सर? जी, जो मौतें हुई है और जो किडनी इंजरी से पेशेंट है, उनमें ये जो कफ सिरप है, कोल्ड्रिफ नाम की कफ सिरप है, जो सभी ने बताई है कि यही कफ सिरप जिम्मेदार है, ऐसा बोल रहे हैं। पर ये सब जांच का विषय है, क्योंकि ऐसा है कि जो किडनी इंजरी हो सकती है वो बहुत सारे कारणों से हो सकती है। इन्फेक्शन हो सकता है, कोई हेवी मेटल्स हो सकते हैं, डिहाइड्रेशन हो सकता है, और उसके साथ साथ कोई ड्रग्स हो सकती है और कोई पॉइज़न हो सकता है या टॉक्सिन हो सकता है। तो सभी चीज़ों के सैंपल टीम ने ले लिए हैं और जांच के लिए भेज दिए हैं। उनकी रिपोर्ट्स अवेटेड है। उसमें एक सस्पेक्टेड, जो कि ये सभी बच्चों में एक कॉमन कफ सिरप कोल्ड सिरप आई हुई है, तो इसी को भी एक संभावित जिम्मेदार मतलब संभावना जताते हुए उसके भी सैंपल जांच टीम ने लिए हैं और भेजे हैं। जब रिपोर्ट आएगी उसके बाद ही पूरी तरह से ये क्लियर हो पाएगा कि ये कफ सिरप कितनी जिम्मेदार है इस चीज़ के लिए। सर, क्या रहता है इस कफ सिरप में? किस बेसिकली इस कफ सिरप में है कि नहीं ये तो नहीं बता पाऊंगा, लेकिन रिसर्च में ये पाया गया है कि जब ऐसी अनएक्सप्लेन किडनी इंजरी बच्चों में होती है तो पैरासीटामोल और कोल्ड सिरप, कफ सिरप में इसमें मैन्युफैक्चरिंग लेवल पे डाइथिलिन ग्लाइकॉल पदार्थ नाम का पदार्थ जो है, डाइथिलिन ग्लाइकॉल DG जिसको बोलते हैं, वो मिलाया जा सकता है और इससे बच्चों को किडनी इंजरी हो सकती है। ये कौन कौन से सिरप है जो प्रतिबंधित किए गए छिंदवाड़ा में? जी, जिला प्रशासन ने अभी तो 2 कोल्ड्रिफ और एक नेस्टो DS करके है, वो अभी फ़िलहाल के लिए उसकी बिक्री पे रोक लगा दी है जब तक उनके जांच रिपोर्ट सामने नहीं आते हैं। इसमें लगभग 12 प्रकार की ऐसी दवाइयाँ जिनको सैंपल जांच के लिए भेजे गए हैं। अभी 3 दवाइयों के जो सैंपल भेजे गए उसकी जांच आई है, रिपोर्ट आई है। उसमें कोई भी इस प्रकार के तत्व नहीं मिले हैं जिसके कारण ये कहा जा सके कि मौत इन दवाइयों के कारण हुई है। लेकिन जो बाकी बची हुई दवाइयाँ हैं, आज उम्मीद है कि शाम तक में उसकी रिपोर्ट आ जाएगी। जब तक उसकी रिपोर्ट नहीं आती है तब तक अभी कुछ भी कहना संभव नहीं है कि ये बात सही है कि बच्चों की मौत हुई है, लेकिन उसका कारण क्या है अभी नीरी और भारत सरकार भी लगातार जो उनके लैब्स हैं वहाँ पर जो सैंपल भेजे गए हैं उसकी रिपोर्ट प्राप्त करने के लिए हम लोग प्रयास कर रहे हैं। मुझे उम्मीद है कि शाम तक इसकी फाइनल रिपोर्ट आएगी, तभी ये समझ में आएगा कि वो कफ सिरप के कारण हुआ है कि अन्य किसी दवाई के कारण हुआ है कि किस वजह से हुआ है। शाम तक बैन था क्या? ये बैन था कफ सिरप जिससे हुआ है क्या? सिरप बैन होता तो कभी भी मार्केट में नहीं आता, लेकिन कभी कभी दवाइयों के लॉट में कोई ऐसे दवाई जिसके कारण इस प्रकार की परेशानी आती है, ये जब तक उसकी जांच की रिपोर्ट नहीं आ जाती तब तक अभी कहना संभव नहीं है। सर, क्लीन चिट किस आधार पर दी गई? फिर क्लीन चिट वाली जो बात आई 2 दिन पहले, क्लीन चिट दी जाती सिरप के लिए, वो किस आधार पर दी गई? नहीं, शुरू में ये उम्मीद की गई थी कि कफ सिरप के कारण ये नहीं हुआ है। तो जैसा मैंने आपसे बताया कि 3 दवाइयों की रिपोर्ट आई थी जिसमें ये पाया गया कि इन दवाइयों के कारण मौत का कारण नहीं है। लेकिन अभी बाकी लगभग 9 या 10 दवाइयाँ ऐसी हैं जिसकी रिपोर्ट आना बाकी है, जो शाम तक आएगी। तो उन दवाइयों की रिपोर्ट जब आ जाएगी तभी कुछ कहना संभव होगा। 2 दिन पहले जो बात हुई थी वो 3 दवाइयों के बारे में बात हुई कि जिसके सैंपल की रिपोर्ट आ चुके थे और ये कंफर्म हो गया था कि इन दवाइयों के कारण मौत नहीं हो सकती है। जिस स्थिति के बारे में आप बता रहे हैं तो उससे संबंधित जो भी सैंपल से सारे आ चुके हैं और उनकी जांच यहाँ पर प्रक्रिया में है। उसकी जांच के पश्चात ही आगे डिसीजन ले पाएंगे कि समस्या वो मेडिसिन में है या नहीं। उससे पहले जो प्रिवेंटिव जो चीज़ें हो सकती हैं तो वरिष्ठ लेवल पे बातचीत करके कि उसमें क्या निर्णय लिया जाना है, उस पर भी बात चल रही है। परासिया विकास खंड में अभी तक 9 बच्चों की मौत हो गई है। जी, एक लास्ट डेथ कब हुई थी सर बच्चे की? लास्ट जो डेथ थी वो संध्या नाम की बच्ची थी जिसकी 2 दिन पहले मृत्यु हुई है। अच्छा सर, क्या कारण निकल के आ रहा प्राथमिक जांच के अनुसार? जो रिपोर्ट्स वगैरह आई हैं उसमें किडनी फेलियर एक कारण बताया जा रहा है, AKI जिसे बोलते हैं, एक्यूट किडनी इंजरी, उसका कारण बताया जा रहा है, पर वो किस वजह से हुआ है उसकी अभी तक पुष्टि नहीं हो पाई है। सर, 2 सिरप पे बैन किया गया है, क्या लगा कि ये सिरप के कारण ऐसा हो रहा है? इसमें क्या हुआ है कि हमने जितने बच्चे हमारे डेथ हुए थे उनके आसपास के एरिया का जो पानी है उसकी जांच कराई। इवन कुछ सैंपल अभी CSI या नीरी भी गए हुए हैं। दिल्ली भोपाल से टीम आई थी जिन्होंने भी अपने चूहे और बाकी सब तरह के जो पैथोजेंस या जो हमारे वेक्टर्स हो सकते हैं उनके सैंपल कलेक्ट किए, उसमें भी सब नेगेटिव निकला। तो जब जिला लेवल पे मीटिंग की गई तो उसमें एक ये पॉसिबल पॉइंट निकल के आया कि हो सकता है कि जो 2 सिरप हैं
इसमें किसी प्रकार का कोई कंटैमिनेशन हुआ हो। तो उस आधार पर बच्चों की जान को ध्यान में रखते हुए ये कार्रवाई की गई कि अभी कुछ दिनों के लिए इसको बैन कर दिया जाए, और उसके भी ड्रग इंस्पेक्टर्स की एक टीम आई हुई है, वो भी अपने सैंपल्स इकट्ठा कर रही है। तो प्रोबेबली एक हफ्ते में हमारे पास रिपोर्ट आ जाए तो फिर शायद पुष्टि हो पाए। सर जितने बच्चों की मौत हुई सर किसी का पीएम कराया गया सर अभी तक? नहीं, पीएम अभी जितना मेरे संज्ञान में अभी तक नहीं हुआ है, या अगर हुआ भी है तो हमारे पास रिपोर्ट नहीं आ पाई है उसकी।